हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हाउ टू टेक जी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बेसिक सा पीसी बिल्ड लेके आया हूं, जो कि आपके घर के यूज़ के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए और आपका एक्सेल वगैरह बेसिक काम करने के लिए एक पीसी तैयार कर रहा है, जो कि आप खरीद सकते हैं इसको ऑनलाइन। अब उसको कैसे करना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, सबसे पहले इसमें सीपीयू की बात करता हूँ। सीपीयू जो हमें मिलता है यहाँ पे वो है कोर टू डू, जो कि 399 रुपये का है। देखो, ये जो रेट है, जो सारे रेट है वो घटते बढ़ते रहते हैं ऑनलाइन में, तो इसलिए मैं पूरी तरह से पक्का नहीं कह सकता। अगर आप ये वीडियो एक साल बाद देखेंगे तो इसका रेट कुछ और होगा, लेकिन मैं आपको अभी मोटा मोटा बता देता हूँ। तो जो सीपीयू है वो कोर टू डू है, जो कि है 399 रुपये का। और इसी को आप अगर ऑफलाइन लेते तो इससे सस्ता मिल जाएगा। अगर मैं कहता हूँ, अगर आप दिल्ली में रहते हो तो आप नेहरू प्लेस चल जाइए, अगर आपको सस्ता चाहिए तो। अगर नहीं तो आपको घर बैठे चाहिए तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं ऑर्डर, जो कि डिस्क्रिप्शन में, मेरी वीडियो की डिस्क्रिप्शन के नीचे इन सब का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको परचेस कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है मदरबोर्ड। जो मदरबोर्ड है वो ज़ेब्रॉनिक का G31 है, जो कि DDR2 को सपोर्ट करता है। इसकी मैक्सिमम जो रैम सपोर्ट है वो है 4 GB तक, तो जो कि है 2200 रुपये का। आप इसको इसकी अमेजोन पे जाके खरीद सकते हैं, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और एक चीज़ और बता दूं, अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे जाके खरीदेंगे तो आपको यही प्राइस मिलेगा, इसके आसपास ही प्राइस मिलेगा और यही चीज़ मिलेगी। अगर आप वैसे सर्च करके जाएंगे तो आप कहीं और भी पहुंच सकते हैं। उसके बाद आपका रैम है, जो है DDR2, क्योंकि इस मदरबोर्ड में DDR2 रैम लगती है, तो इसलिए हमें DDR2 ही रैम लेनी पड़ेगी, जो कि 4 GB की रैम लेनी पड़ेगी, जो कि है 950 रुपये की। लेकिन DDR2 में 2-2 GB की अलग अलग रैम लेनी पड़ेगी, क्योंकि 4 GB की DDR2 में रैम नहीं आती, आपको 2-2 GB करके लेनी पड़ेगी और उसको लगाना पड़ेगा। फिर जो कि फ़ैन, अब फ़ैन में क्या है, ज़ेब्रॉनिक का आपको फ़ैन मिलेगा, जो कि है 229 रुपये का ऑनलाइन। आप इसको परचेस कर सकते हैं, और क्योंकि इस प्रोसेस के साथ फ़ैन नहीं आता तो आपको अलग से फ़ैन लेना पड़ेगा। इसके बाद है आपका हार्ड डिस्क। अब देखिए, हार्ड डिस्क में दो है, एक है 1 TB, एक है 500 GB। तो 1 TB की है वो है 3500 रुपये की, चाहे वो WD की हो चाहे सीगेट की हो, इसके आसपास ही उसका दाम है। और जो 500 GB की है वो है 1300 रुपये की। तो आप जो लेना चाहें, 1 TB की चाहते हैं तो आप ये वाला सेलेक्ट कर सकते हैं, और 500 GB चाहते हैं तो आप ये वाला ले सकते हैं। इसके बाद आपका कैबिनेट प्लस SMPS, जो कि आपको 1500 रुपये का लगभग मिल जाएगा। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। अगर आप ऐसे ही अमेजोन पे जाके कैबिनेट सर्च करेंगे तो शायद आप कहीं और पहुंच जाए या किसी और कैबिनेट को देख ले, लेकिन जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वो आप यही वाले कैबिनेट में पहुंचोगे, जो कि इसके आसपास रेट रहेगा। अगर आप फीचर में भी वीडियो देखेंगे तो शायद घट सकता है, बढ़ सकता है। इसके बाद आपका LCD है, जो कि AOC की i2080 है, 19.5 इंच की, और जो कि है 5700 की ये LCD। तो ये जो सारा पीसी बिल्ड है ये आपको सस्ते में पड़ जाएगा। मैं आपको बताता हूँ कितना पड़ जाएगा। देखिए, यहाँ पर लिखा है मैंने, इसका टोटल करेंगे तो आपका जो 1 TB अगर आप हार्ड डिस्क लेते हैं तो आपका टोटल आ जाता है इतना, ठीक है, 14478। मतलब पूरा लेके चले हम 15,000 रुपये आपका इसका आ जाता है, जो कि 1 TB हार्ड डिस्क के साथ। और अगर आप 500 GB हार्ड डिस्क लेते हैं 1 TB ना लेके, तो आपको 500 GB का पड़ जाएगा, मोटा मोटा लेके चलते हैं इसको, 13,000। 13,000 के बाद आपका देख लीजिए, जो कि 1 TB है वो आपको 15,000 का पड़ा, और जो 500 GB वो 13,000 का पीसी पड़ा। लेकिन आप चाहते हैं कि मुझे सिर्फ CPU चाहिए, LCD नहीं चाहिए, मेरे पास LCD है या फिर मैं दूसरा ले लूँगा, जो भी है, तो आप विदाउट LCD जो है वो आपको 1 TB वाला पड़ेगा 8,700। इसको भी पूरा 9,000 मान लेते हैं हम। और ये है 500 GB वाला, जो कि 6,700, इसको हम 7,000 मान लेते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, अगर आप LCD के साथ लेते हैं 1 TB तो आपको 15,000 का पड़ेगा, पूरा लेके चलते हैं। अगर 500 GB का करेगा तो आपको 13,000 का पड़ेगा। और विदाउट LCD लेना है तो आपको 1 TB वाला मिलेगा 9,000 में, और विदाउट LCD में 500 GB वाला 7,000 का पड़ेगा। तो दोस्तों, देख सकते हैं, आपका इतने में आपका कंप्यूटर तैयार हो जाएगा ऑनलाइन। अगर आप ऑफलाइन लेने जाएंगे तो इससे भी सस्ता हो सकता है, बस आपको ऑफलाइन में थोड़ी सावधानी भी रखनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप जैसे नेहरू प्लेस जैसी मार्केट में जाएंगे तो वहाँ पर लुटेरे बहुत बैठे हैं। सही बताऊँ तो आपको 200 की चीज़ 2,000 में भी बेच देंगे। ये जो प्रोसेसर है, अगर ये 399 का है तो आपको 1,300 का भी बेच सकते हैं। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए रेट का भी और सबका। तो अगर आप ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो मेरे पास जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से जाके सारी चीज़ खरीद सकते हैं। तो एक चीज़ और आपको बता दूं मैं, कि आप जब भी इसको ऑनलाइन खरीदें इन सब चीज़ों को, तो आप ओरिजिनल सेलर से ही खरीदें, यानी बेस्ट सेलर से। क्योंकि जो सेलर होते हैं वो डुप्लीकेट भी कभी कभी दे देते हैं, आप किसी अदर सेलर से खरीदेंगे। मैंने जो सारे लिंक दिए वो सब ओरिजिनल सेलर के ही दिए, बेस्ट सेलर के दिए, तो आप वहाँ से जाके ही इसको परचेस करें। दोस्तों, अगर आपको इसको असेंबल करना नहीं आता तो असेंबल करने की वीडियो बना दूंगा, लेकिन आपको कमेंट में बताना पड़ेगा कि असेंबल करने की वीडियो भी बनाएं। तो दोस्तों, ये थी वीडियो, एक था बेसिक सा पीसी बिल्ड, जो कि आपको 7,000 में 9,000 में
तैयार हो जाएगा आपका कंप्यूटर। 13,000 15,000 सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और आपको और पीसी बिल्ड की वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें मुझे और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा कि मेरी वीडियो आ चुकी है, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू।